हेलो दोस्तों, क्या हाल है आपका। आशा करता हूँ अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो एसएससी ने जो प्री एग्ज़ाम के रिजल्ट में जो बता रहे गए थे कि इसमें गड़बड़ी थी, उसी को कहीं ना कहीं आगे बढ़ाते हुए जो टाइपिंग टेस्ट था उसमें भी क्या कर दिया, एक नया सिस्टम लागू कर दिया। जहां नोटिफिकेशन में 2000 कीवर्ड्स थे, अब उसमें कितने कर दिए, 5000 या इससे ज़्यादा भी आ रहे हैं। अब बच्चे जो जैसे ही देखते हैं, जैसे आपने तैयारी की मैथ, रीजनिंग, इंग्लिश, जीएस की बहुत जबरदस्त, लेकिन अगर आप कंप्यूटर और टाइपिंग में इतने परसेंट से ज्यादा एरर लेके आए, जो डिफाइन कर रखा है 20% यूआर, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस 25% और 30%, और कुछ पोस्ट हैं उनके लिए 5%, जर्नल के लिए बाकी 7%। लगभग ये पोस्ट हैं जो 4000 के आसपास हैं और ये लगभग 12000 के आसपास हैं। एग्जैक्टली नहीं बता रहा मैं, केवल इनका राउंड फिगर बता रहा हूं। तो हो सकता है अगर किसी के 20% से यूआर कैटेगरी में है, 20% से ज्यादा है, वो आपको पता है वो डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। उसका चाहे पेपर में आपने रीजनिंग, मैथ, जीएस और इंग्लिश में कितने भी अच्छे स्कोर किए हों, वो सारे क्या हो जाएंगे, नल हो जाएंगे, जीरो हो जाएंगे। तो क्योंकि देखें, बच्चों ने सबसे ज्यादा तैयारी की इन्हीं सब्जेक्टों की, जबकि कंप्यूटर और टाइपिंग को इग्नोर किया। और इग्नोर करने का कारण क्या था, इतना इग्नोर नहीं किया, लेकिन क्योंकि इग्नोर करने का सबसे बड़ा कारण क्या था, उतनी तैयारी क्यों नहीं कर पाया, क्योंकि इसमें नोटिफिकेशन में 2000 कीवर्ड्स दे रखे थे और उसी के अनुसार बच्चों ने तैयारी की। लेकिन जिस तरह से जो पेपर आया 18 तारीख को, आज 20 तारीख है, आज भी पेपर उसी बेसिस पर आएगा। अब वो बच्चे जिनका पेपर 18 तारीख का था, वो कह रहे हैं कि क्योंकि जब आपको दिखाई देता है कि 2000 से ज्यादा कीवर्ड है, तब आप टाइपिंग कैसे स्टार्ट कर सकते हैं। मतलब आपका एकदम से मेंटली स्ट्रेस हो जाएंगे कि आप कहां से शुरू करें, कि इतनी तो प्रिपरेशन आपने की नहीं। अब दूसरा पॉइंट ये उठता है क्योंकि उसमें बहुत सी लाइनें, बहुत सा पैसेज जो बाकी बच गया वो स्किप हो गए। उसके साथ साथ जो एरर काउंटिंग परसेंटेज है, अब वो किस बेसिस पे एसएससी करेगी, ये एक पॉइंट बहुत ही संदिग्ध है। क्योंकि ये आपको भी पता है, अगर आप पूरे 5000 वर्ड की डिप्रेशन में नहीं पहुंच पाएंगे, ये तो सबको पता है, लेकिन पहले 2000 जो पैसेज में कीवर्ड्स थे वही काउंट होंगे, या केवल आपने जितने किए हैं वो 2000 कीवर्ड्स में ही काउंट होंगे। समझ रहे हैं दोनों में डिफरेंस। मतलब यह है कि अगर पैसेज यहां से स्टार्ट होता है और आपने कोई भी 2000 कीवर्ड्स टाइपिंग के लिए किए, उसमें से आप लगभग 1900 पहुंच पाए, तो आपका एरर परसेंटेज 2000 में से ही काउंट होगा। पहला पॉइंट तो यह है, आपको 2000 कीवर्ड टाइप करने थे, लेकिन आपने स्टार्टिंग से किया और एंड तक 2000 किए, तो वो एसएससी केवल उनको ही चुन पाएगी। क्योंकि लेकिन अगर बाद के जो वर्ड दिए गए हैं 5000 के आसपास, उनका फिर क्या रोल रह गया, फिर एसएससी ने ऐसा क्यों किया। तो ये सबसे बड़ा पेचीदा सवाल है। और खासकर ये आज जो जिसका एग्जाम है 20 तारीख को, उनके लिए सबसे मेन पॉइंट है कि अब वो कहां से शुरू करें, क्योंकि एसएससी ने इसको डिस्क्लोज नहीं किया है। अगर एसएससी इसको डिस्क्लोज कर देती है तो आप ये मान के सकते हैं कि 20 तारीख का जो एग्जाम है आज का, उनको क्या होता, इसका डायरेक्ट बेनिफिट होता। और अगर एसएससी ने अब किस बेसिस पे, ये आपको बिल्कुल पता है कि अगर एसएससी ने इस टाइप से जो दिया है बच्चों को टाइपिंग टेस्ट, अगर उसमें आप डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं तो आप किसी पोस्ट के लिए एलिजिबल नहीं होंगे। और क्योंकि हो सकता है वैकेंसी अब किस बेसिस पे निर्धारित होगी, वो सबसे बड़ा मामला है। क्योंकि अगर बच्चे, पहले पॉइंट तो ये कि अगर ये पेपर री एग्जाम नहीं होता, मतलब ये टाइपिंग टेस्ट दोबारा से नहीं करवाया जाता, तो आप समझ सकते हैं कि जो बच्चे जिनका टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई होगा, अब किस शर्तों पर होगा वो एक अलग चीज है, वो अभी मामला पूरी तरह क्लियर नहीं है। तो वो बच्चे, उनके लिए क्या होगा, ये गोल्डन चांस, लेकिन ये फेयर चांस बिल्कुल नहीं कहा जाएगा। क्योंकि जो बच्चे बचेंगे वो तो डायरेक्ट क्वालिफाई हो जाएंगे, डायरेक्ट मेंस में अच्छे नंबर हो चाहे मत हो, तब भी वो पास हो जाएंगे। क्योंकि बहुत ज्यादा बच्चे क्या होंगे, डिस्क्वालीफाई होंगे। तो सबसे इंपॉर्टेंट दूसरा ये, अगर दूसरा टाइपिंग टेस्ट होता है, क्योंकि टाइपिंग टेस्ट इसलिए होगा, लगभग 80,000 के आसपास बच्चों ने, 80,000 से आप मान सकते हैं 60-65 के आसपास बच्चों ने प्री ये मेंस का एग्जाम दिया 18 तारीख को।
अब जब इतने ज्यादा बच्चे हैं तो कहीं ना कहीं मामला कोर्ट में जाएगा, और कोर्ट में मामला गया तो आप ये समझें कि एसएससी कभी डिसाइड नहीं करेगी, या एसएससी कभी से दोबारा से टाइपिंग टेस्ट नहीं करवाएगी खुद से, और वो उसके लिए आपको फिर से कोर्ट में जाना पड़ेगा। और देखते हैं एग्जाम आज होने के बाद क्या मामला कोर्ट में जाता है, क्योंकि जो प्री का रिजल्ट था उसमें भी पहले से ही मामला कोर्ट में है, चाहे कैट में हो चाहे दिल्ली हाई कोर्ट में हो ऑनरेबल, तो उनसे संबंधित जितने भी पॉइंट है अब तो ये भर्ती जितना जैसे जैसे स्टेप से आगे बढ़ रही है वो कहीं ना कहीं बहुत लॉन्ग टर्म, और उससे जो जेन्युइन कैंडिडेट है वो कहीं ना कहीं बाहर हो रहे हैं नोटिफिकेशन के साथ, जो नोटिफिकेशन दिया था उसमें। और दूसरा, अगर री एग्जाम होता है तो जो बच्चे री एग्जाम देंगे, अगर ऐसा होता है तो वो भी मान्य कोर्ट के द्वारा, क्योंकि एसएससी ऐसा खुद नहीं करेगी, तो उनका जो ट्रैवलिंग पास है वो फ्री होना चाहिए, क्योंकि अभी वो आप काफी दूर गए अपने शहर से और जो कठिनाइयों का सामना करना पड़ा है वो भी एक बड़ा पॉइंट है। लेकिन आज का जो एग्जाम होने के बाद जो इसके परिणाम होंगे, एसएससी क्या डिसाइड करती है और माननीय कोर्ट के द्वारा क्या डिसाइड होगा, वो सबसे इंपॉर्टेंट है। और मामला क्या कोर्ट में जा सकता है, और कितने बच्चे ऐसे हैं जिनके सामने ये प्रॉब्लम आई है कि टाइपिंग टेस्ट में जो जो प्रॉब्लम थी, बाकी मैं मेन छोटी छोटी प्रॉब्लम को डिस्क्लोज नहीं कर रहा, उसके बारे में नहीं बता रहे, हम केवल ये बता रहे कि जो नोटिफिकेशन में था उससे डिफरेंट चीज आना तो कहीं ना कहीं बच्चों के लिए एकदम से क्या हो गया, कुछ नया सामने आ गया, उससे बच्चों के क्या हो गए, मेंटली स्ट्रेस हो गए, उतनी टाइपिंग नहीं कर पाए। हो सकता है कंपटीशन एग्जाम का मतलब भी यही होता है, लेकिन आपने जितना नोटिफिकेशन दिया है उसी के अनुसार ही होना चाहिए। तो